आप सभी। सर्दियों के मौसम में थोड़ी सी खान पान की गड़बड़ी या फिर थोड़ी सी दिनचर्या में परिवर्तन होने पर सर्दी जुकाम, खांसी, कफ, रूखापन और अधिक ठंड लगना ऐसी समस्याएं आम समस्याएं बन जाती है। इन सभी समस्याओं को ठीक करने के लिए आज हम 3 प्राणायाम का अभ्यास करने वाले हैं। अगर आप इन तीनों प्राणायाम का नियमित रूप से अभ्यास करते हैं तो ऐसी सभी समस्याएं आपसे कोसों दूर रहे। तो चलिए बिना किसी देरी किए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और सभी प्राणायाम के अभ्यास को स्टेप बाय स्टेप अच्छे से समझते हैं और साथ में अभ्यास भी करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आप चैनल पर नए आए हैं, पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं जो भी नेक्स्ट वीडियो डालूँ वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। और लास्ट में अगर वीडियो पसंद आए, आपके लिए हेल्पफुल साबित हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर दें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और प्राणायाम के अभ्यास को समझते हैं। किसी भी प्राणायाम के अभ्यास को शुरू करने से पहले आपको कुछ विशेष बातों की तैयारी पहले कर लेनी चाहिए। सबसे पहले तो अपने आसन पर ध्यान देंगे। अगर आप चाहें तो इस प्रकार से सुखासन की स्थिति में भी बैठ सकते हैं, जिसे हम अपने लैंग्वेज में पालथी मारना बोलते हैं। तो आप इस स्थिति में बैठ सकते हैं। अगर आप थोड़ा सा एडवांस करना चाहें तो अपना जो लेफ्ट पैर है उसको अपने राइट पैर के जंघों पर इस प्रकार से रखकर अर्ध पद्मासन की स्थिति बना सकते हैं। अगर आप थोड़ा सा और एडवांस करना चाहें और आपकी बॉडी उतनी फ्लेक्सिबल है तो आप अपने राइट पैर को भी अपने लेफ्ट पैर के जंघों पर रखकर इस प्रकार से दोनों पैरों को ऊपर करके पूर्ण पद्मासन की स्थिति बना सकते हैं। अगर आप कंफर्टेबल हैं तब जिस पोजीशन में आप कंफर्टेबल है उसी पोजीशन में बैठें। दूसरे नंबर पर अपनी रीढ़ की हड्डी पर ध्यान देंगे। आपकी रीढ़ की हड्डी बहुत ज़्यादा इस प्रकार से तनी हुई भी नहीं होनी चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा इस प्रकार से लूज होनी चाहिए। अपनी रीढ़ की हड्डी को एकदम सामान्य सीधा रखेंगे, जो उसका नेचर है उसी प्रकार से। तीसरे नंबर पर अपनी हाथों की मुद्रा पर ध्यान देंगे। अगर आप चाहें तो इस प्रकार से नॉर्मली अपने हाथों को घुटनों पर रखकर भी बैठ सकते हैं। अगर आप बाय वन गेट वन फ्री वाला काम करना चाहें, यानी कि एक के साथ प्राणायाम के साथ मुद्राओं का भी लाभ लेना चाहें, तो आप इस प्रकार से ज्ञान मुद्रा नॉर्मली बनाकर बैठ सकते हैं। अगर मैं अपनी बात बताना चाहूँ कि मैं कौन सी पोजीशन में प्राणायाम का अभ्यास करती हूँ, तो मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा अर्ध पद्मासन और एकदम कंफर्टेबल लगता है, इसलिए मैं हमेशा अर्ध पद्मासन की स्थिति में ही प्राणायाम का अभ्यास करती हूँ और साथ में ज्ञान मुद्रा बनाकर। तो चलिए अब प्राणायाम का अभ्यास करते हैं। सबसे पहले नंबर पर हम करेंगे भस्त्रिका प्राणायाम का अभ्यास। तो अब प्राणायाम के अभ्यास को शुरू करने से पहले एक और बात को जान लेंगे कि जो हम सभी प्राणायाम का अभ्यास करने वाले हैं उसको ना तो बहुत ज़्यादा स्पीड में करेंगे और ना ही बहुत ज़्यादा स्लो करेंगे। नॉर्मली हम मीडियम गति में ही सभी प्राणायाम के अभ्यास को करेंगे। तो चलिए अब भस्त्रिका प्राणायाम के अभ्यास के लिए तैयार हो जाते हैं। हाथों को ज्ञान मुद्रा बनाकर इस प्रकार से रख लेंगे और रीढ़ की हड्डी एकदम सीधी कर लेंगे। एक बार सांस अंदर भरेंगे, धीरे धीरे नॉर्मली सांस बाहर छोड़ेंगे। अब फिर से धीरे धीरे सांस अंदर भरेंगे, लेकिन सांसों को फेफड़ों तक ही नहीं रखना है। जब सांस अंदर भरेंगे तो हमारा पेट फूलना चाहिए, इस प्रकार से सांस अंदर भरेंगे। चलिए अभ्यास करते हैं। सांस बाहर छोड़ेंगे। चलिए एक बार और अभ्यास करते हैं। चलिए इस प्रकार से हम कंटिन्यू 10 बार अभ्यास कर लेते हैं। साथ में अगर आपको कोई भी परेशानी हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। सांस अंदर भरेंगे, 10 बार करने के बाद रिलैक्स कर लेंगे। रिलैक्स में सांस एक बार अंदर भरेंगे, धीरे धीरे सांस बाहर छोड़ेंगे।
इसी प्रकार से 10-10 बार करके आपको शुरुआत में 5 राउंड कंप्लीट करना होगा। उसके बाद धीरे धीरे बढ़ाते हुए 10 से 15 राउंड हम इस अभ्यास को करेंगे। चलिए एक राउंड और करके देख लेते हैं, उसके बाद आप अपने खुद से 5 राउंड कंप्लीट कर लेंगे। सांस अंदर भरेंगे, बाहर छोड़ेंगे, साथ में हाथों का भी मूवमेंट कर रही हो ताकि आपको और अच्छे से समझ में आ जाए। आप अपने हाथों को ज्ञान मुद्रा बनाकर ही अभ्यास करेंगे। रिलैक्स, सांस अंदर भरेंगे, बाहर छोड़ेंगे। तो 5 राउंड कंप्लीट करने के बाद कुछ टाइम के लिए आप ब्रेक ले सकते हैं। उसके बाद करेंगे कपालभाति प्राणायाम का अभ्यास। कपालभाति प्राणायाम में भी आपकी जो बॉडी की पोजीशन है वो एकदम सेम रहेगी, हाथों की मुद्रा भी एकदम सेम रहेगी। इसमें आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि आपका पूरा फोकस सांसों को बाहर छोड़ने पर होगा। आपकी सांसें जब अंदर जाएगी वो बहुत ही ज़्यादा नगण्य होगी, जिसका हमें बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा। हमारा पूरा फोकस सांसों को बाहर छोड़ने पर होगा। और इस प्राणायाम के अभ्यास को भी हम मीडियम गति में ही करेंगे, ना तो बहुत ज़्यादा फास्ट और ना ही बहुत ज़्यादा स्लो। आपको इसमें ध्यान देना होगा कि जो आपकी सांसों को बाहर छोड़ने की गति है वो 1 सेकेंड में एक ही बार सांस बाहर जाएगी, तो उस प्रकार से हमारी मीडियम गति होगी। तो चलिए अब अभ्यास करके देखते हैं ताकि आपको और अच्छे से समझ में आ जाए। हाथों की मुद्रा बना लेंगे, आपकी बॉडी पूरी तरह से रिलैक्स हो जाए। उसके लिए एक बार सांस अंदर भरेंगे, फिर सांस बाहर छोड़ेंगे। प्राणायाम के अभ्यास को करते समय चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट जरूर रखें और बॉडी को बहुत ज़्यादा इधर उधर मूवमेंट ना करें। चलिए अब सांस बाहर छोड़ेंगे, अब ध्यान देंगे कि जो आप उसको सांस बाहर छोड़ते हैं तो उसके साथ आपके पेट की गति भी होती है, यानी कि पेट में हल्का सा प्रेशर आता है, पेट में धक्का पहुंचता है जिससे पेट हल्का सा अंदर जाता है। तो उस प्रकार से अभ्यास करेंगे। चलिए 10 बार कंप्लीट कर लेते हैं। फिर से एक बार सांस अंदर भरेंगे, बाहर छोड़ेंगे। इसी प्रकार से 10-10 राउंड करके 5 राउंड में आप शुरुआत में इस प्राणायाम के अभ्यास को कंप्लीट करेंगे और धीरे धीरे बढ़ाते हुए 10 से 15 राउंड इस प्राणायाम के अभ्यास को करेंगे। तो चलिए एक राउंड और कर लेते हैं, 10 बार एक बार और कर लेते हैं ताकि आपको पूरी तरह से क्लियर हो जाए। साथ में अभ्यास करेंगे। इस प्राणायाम को अभ्यास को कंप्लीट करने के बाद हम तीसरे नंबर पर करेंगे अनुलोम विलोम प्राणायाम का अभ्यास। जैसा कि हम पहले ही बात कर चुके हैं कि सभी प्राणायाम के अभ्यास में हमारी बॉडी की पोजीशन और हाथों की मुद्रा एकदम सेम रहेगी। अनुलोम विलोम प्राणायाम का अभ्यास तो लगभग सभी को थोड़ा बहुत तो जरूर पता होगा, तो चलिए आज इसमें हम पूरा क्लियर समझते हैं। अनुलोम विलोम प्राणायाम में सबसे पहले तो अपनी लेफ्ट नॉस्ट्रिल से पहले सांस अंदर लेना होता है, जिसमें आप कम से कम 2.5 सेकेंड का समय लेंगे। ये मीडियम गति है। 2.5 सेकेंड तक धीरे धीरे सांस अंदर लेंगे। अगर आप चाहें तो 1-8 सेकेंड का कुंभक लगा सकते हैं। कुंभक यानी कि कुछ टाइम तक सांसों को रोक सकते हैं। उसके बाद राइट नॉस्ट्रिल से धीरे धीरे सांस को बाहर छोड़ेंगे। इसमें भी 2.5 सेकेंड का समय लेंगे।
तो इस प्रकार से आप अभ्यास करेंगे। इसमें आप फिंगर को देखेंगे, फिंगर में आपकी जो मिड फिंगर है और ये वाली फिंगर है, इसको अपने मस्तिष्क में रखेंगे इस प्रकार से, और हमें काम करना है अपने अंगूठे से और इस वाली उंगली से। तो इसमें आप दोनों से काम करेंगे, चाहे तो आप लिटिल फिंगर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस प्रकार से करेंगे। चलिए थोड़ा सा साइड में बैठ जाती हूँ तो आपको अच्छे से समझ में आ जाए। इस प्रकार से बैठेंगे। उसके बाद एक हाथ से मुद्रा बना लेंगे, दूसरे हाथ का हम प्राणायाम के अभ्यास में काम करेंगे। दोनों उंगलियों को इस प्रकार से मस्तिष्क में रखेंगे। सबसे पहले तो अपने अंगूठे से राइट नॉस्ट्रिल को बंद करेंगे, फिर जो लेफ्ट साइड है उससे सांस को धीरे धीरे अंदर भरेंगे। एक सेकेंड के लिए होल्ड। उसके बाद राइट साइड से धीरे धीरे सांस को बाहर। चलिए अब राइट साइड से सांस को अंदर लेंगे, इस प्राणायाम के अभ्यास को भी 10 बार कंप्लीट कर लेते हैं। आँख बंद कर लेंगे। उसके बाद धीरे से दोनों हाथों को घर्षण करेंगे आपस में। अपनी सबसे पहले आंखों पर अपनी पूरी हथेली की ऊर्जा को लगाएंगे, फिर चेहरे पर लगाते हुए धीरे धीरे आँख को खोल लेंगे। तो ये सभी प्राणायाम के अभ्यास में अगर आपको कोई भी परेशानी हुई हो, अभ्यास के समय कोई भी परेशानी हो, तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। सभी प्राणायाम का अभ्यास अगर आपको अच्छा लगा हो, आपको अच्छे से समझ में आया हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। चलिए मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में एक नए नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।